अस्सलाम वालेकुम डियर व्यूवर्स। ये आप देख रहे हैं, ये एक ड्रॉप्स हैं। ये आम मामूली से ड्रॉप्स नहीं हैं, ये बच्चों के लिए बिल्कुल ख़ास ड्रॉप्स हैं जो उनकी खांसी के लिए बहुत फ़ायदेमंद है। इसका स्टिकर ऊपर से थोड़ा सा मिट गया है, तो आप इसको मत देखिए। मैं इसको इसके स्पेलिंग्स कमेंट सेक्शन में आपको लिख दूँगी। हीलिक्सिया इन ड्रॉप्स का नाम है और बहुत ज़बरदस्त है। इससे बच्चों की खांसी में काफ़ी फ़र्क पड़ता है। और जिस मौसम में हो, चाहे सर्दी हो चाहे गर्मी हो, आपके हैंड बैग में, बेबी बैग में ये हर वक्त अवेलेबल हो। बड़े छोटों दोनों के लिए ज़बरदस्त है। और इसका जो सिरप आता है वो बड़े यूज़ करते हैं। अगर आपको फ़ायदा दे जाए तो आप इसका सिरप भी यूज़ कर सकते हैं, अपने घर रख सकते हैं। और ये जो ड्रॉप्स की सूरत में है, ये सिर्फ हमारे पास बेबी बैग वगैरह में होना ज़रूरी है बच्चों के लिए। और ये फ्रेंडली है हर तरह से। तो ठीक है, बच्चों के लिए ख्याल रखें। अल्लाह हाफ़िज़।